So today we'll discuss maxima and minima. Okay, so there are several methods, we'll discuss one by one, right? But before starting we'll discuss what is local minima, local maxima, and what is global maxima, global minima. Okay, so first of all, local maxima. Local maxima means it's very local, right? Okay, we cannot say anything about the global thing. Global means overall, but it's local. Okay, means in the surrounding. Let's say like this, we have a point. So this point P in its close neighborhood. Close means always very close. The interval is very close. Okay. So in its close neighborhood, okay, we cannot just define, means slightly right, slightly left. This is the minimum value. Right hand side will be greater, left hand side will be greater. Means this is the minimum value, local minimum. Right? So this is the definition of local minimum. Same way, if we say local maxima, local maxima, right? So again, same way, let's say this is the point x2, right? And this point q is the point of local maxima, means in its close neighborhood, on the right side of this, on the left side of this, okay, values are less than this value, right? So this is the maximum out of its close values, right? Close means very close, just right and just left, okay? So if in its neighborhood this is the maximum value, then we call the local maxima. If in its close neighborhood this is the minimum value, then we call the local minimum, right? And global, as the term we are using, global, things have to be clear, means overall, okay, in the given complete interval, overall, globally means overall. That is the maximum value. For example, we have some function from this point A to this point B. Okay, from this point A to this point B. Let's say we have a function like this. So you can see here, this point, at this point, this is the maximum value overall in this interval, in the given interval A to B. This is the maximum value. Means there has to be some point C for which FC is always greater than equal to FX. Right? Value can be at two points, but no value can be greater than this value. No value can be greater than this value. Then this is global. Same goes for global minimum. I think that's clear. Means overall minimum value. Overall minimum value. Okay, no value can be less than that value for a given interval. Right? So same way you can write global minimum. We can simply say minimum value of the function. For this, we can simply say maximum value of the function. We can simply use maximum value of the function for global maxima. We can simply use minimum value of the function for this global minimum. Okay, so these are the terms. First of all, these terms have to be clear to you, right? Now we'll come to the methods, how to find.
So first method, which is very common, first method, okay, that is second derivative test. Second derivative test. This is very common. Almost I think everybody knows about this method, because this you must be using from at least 11th class in physics. Okay, second derivative test. What we do is, we have the function y is equal to fx. क्या करते हैं? Differentiate करते हैं. F dash x equal to 0 put करते हैं. Right? यहाँ से हमें क्या मिलते हैं? Stationary points. Stationary. Why we call these points as stationary points? Because by the terms, things have to be clear. Stationary points. These are stationary. Why? Because dy by dx is 0. Dy by dx means y is not changing with respect to x. That has become stationary. Y is not changing at that point. At that point, remember, at that point, dy by dx is 0. Right? That's why we call. Otherwise, सबको पता है कि dy by dx को 0 put करते हैं. और हम points find करते हैं. Stationary points. जिनको क्रिटिकल पॉइंट्स भी बोलते हैं. क्रिटिकल पॉइंट्स और इसमें क्या डिफरेंस है वो अभी हम बाद में बात करेंगे. फिलहाल राइट नाउ क्रिटिकल पॉइंट्स भी बोलते हैं. क्रिटिकल पॉइंट्स इन द सेंस दो ससेप्टेबल पॉइंट्स जहां पे मैक्सिमा या मिनिमा हो सकता है. मैक्सिमा भी हो सकता है, मिनिमा भी हो सकता है, ठीक है, या कुछ भी नहीं हो सकता एक्चुअली. वो भी हम डिस्कस करेंगे. इवन दैट इज ए क्रिटिकल पॉइंट. मैक्सिमा या मिनिमा और नथिंग, ओके, डिपेंडिंग अपॉन द प्रॉब्लम विल डिस्कस. तो ये फाइंड करते हैं. इसके बाद क्या है, मैक्सिमा है या मिनिमा है, हमें कैसे पता चलता है? सेकेंड डेरिवेटिव फाइंड करते हैं. डी टू वाई बाई डी एक्स स्क्वायर एट एनी पॉइंट, किसी भी पॉइंट पर, ठीक है, उसकी वैल्यू हम चेक करते हैं. जब लेट्स से हम एक्स वन पे चेक कर रहे हैं, एक्स वन पॉइंट पे, फर्स्ट पॉइंट पे चेक कर रहे हैं, राइट. तो अगर ये पॉजिटिव आ जाती है तो हम बोलते हैं वहां पे क्या है, मिनिमा है. और अगर ये नेगेटिव आ जाती है तो हम क्या बोलते हैं वहां पे, मैक्सिमा. दिस इज द सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट, राइट. क्यों आती है पॉजिटिव मिनिमा पे, क्यों आती है नेगेटिव, वो अभी सब बातें हम लोग डिस्कस करेंगे. थिंग्स विल बी क्लियर टू यू, राइट. बट दिस इज वेरी कॉमन मैथड, सबको पता होगा. बट सिंपल है, बट इसके अपने लिमिटेशंस है, राइट. क्या लिमिटेशंस है? बिकॉज दिस इज सेकंड डेरिवेटिव, ओके, सो फंक्शन हैज टू बी डिफरेंशिएबल अप टू सेकंड डेरिवेटिव. फंक्शन हैज टू बी डिफरेंशिएबल. फंक्शन अगर डिफरेंशिएबल नहीं है तो ये बिल्कुल एप्लीकेबल नहीं होगा. सो द कंडीशन इज फंक्शन हैज टू बी डिफरेंशिएबल, डिफरेंशिएबल, ओके, अप टू सेकंड डेरिवेटिव, अप टू सेकंड डेरिवेटिव, ठीक है. अगर फर्स्ट डेरिवेटिव एग्जिस्ट करता है बट सेकंड नहीं करता है तो भी ये वर्क नहीं करेगा ऑब्वियसली, बिकॉज हम सेकंड डेरिवेटिव को यूज करते हैं यहां पर, राइट. तो इसके लिमिटेशंस बहुत ज्यादा हैं, ठीक है. फंक्शन हैज टू बी डिफरेंशिएबल अप टू सेकंड डेरिवेटिव, बिकॉज जैसा हमें पता है बहुत सारे फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होते. बहुत सारे फंक्शन जो है फर्स्ट टाइम डिफरेंशिएबल होंगे, सेकंड टाइम नहीं होंगे, राइट, दोज थिंग्स, ओके. सो दीज आर द रीजंस. तो ये तो सबको क्लियर है, आई थिंक इसमें किसी एग्जांपल का रिक्वायरमेंट भी नहीं है. बट वी विल बी डूइंग, वी विल बी सॉल्विंग प्रॉब्लम्स. अब जब ये वर्क नहीं करेगा, ठीक है, जब ये वर्क नहीं करेगा तब हम क्या करेंगे, राइट, कौन सा मेथड यूज करेंगे. एंड सेकंड थिंग, मोर इंपॉर्टेंट थिंग, हम इस मेथड को प्रेफर नहीं करते हैं जनरली. वी डोंट प्रेफर दिस मेथड, ओके. वी प्रेफर दिस मेथड व्हिच इज द फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट. फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट, ओके. बट इसके भी लिमिटेशन है. लिमिटेशन इज फर्स्ट डेरिवेटिव
ओके फर्स्ट डेरिवेटिव, या अगर फर्स्ट डेरिवेटिव नहीं भी है ओके तो फर्स्ट डेरिवेटिव नहीं भी है तो फंक्शन हमारा क्या होना चाहिए, कंटिन्यूअस, ठीक है, कंटिन्यूअस, कंटिन्यूअस इज द क्राइटेरिया, ओके, कंटिन्यूटी इज द क्राइटेरिया, फंक्शन हैज टू बी कंटिन्यूअस, विल सी ये मेथड क्या कहता है। जैसे ये फंक्शन है, लेट्स से फंक्शन इज लाइक दिस, ये राइट, ये क्लियर हो गया होगा व्हाई वी हैव टेकन दिस, यहां पे फंक्शन हमारा डिफरेंशिएबल नहीं है, ओके, दिस इज द इंटरवल, ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल एफ डैश एक्स को जीरो पुट करेंगे, एफ डैश एक्स को फाइंड करेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल, ठीक है, जीरो पुट करेंगे तो ये पॉइंट आएगा स्टेशनरी पॉइंट, क्रिटिकल पॉइंट में होता है स्टेशनरी पॉइंट, अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था, ये पॉइंट आएगा, ठीक है, यहाँ भी स्लोप जीरो है, यहाँ भी स्लोप जीरो है, यहाँ भी स्लोप जीरो है, ओके राइट, ये भी आएगा, ये भी आएगा, ये भी आएगा, ठीक है। नाउ यू विल से कि ये तो हमें नहीं मिलेगा, राइट, वेरी ट्रू, ये हमें नहीं मिलेगा, तो क्रिटिकल पॉइंट्स क्या होते हैं, क्रिटिकल पॉइंट्स आर द पॉइंट्स जिसमें स्टेशनरी पॉइंट आते हैं, मींस x1 x2 x3 जहां पे dy by dx क्या है, जीरो है, प्लस दोस पॉइंट्स जहां पे dy by dx नॉट डिफाइंड है और नॉट डिफाइंड, ठीक है, और नॉट डिफाइंड, तो हमें ये भी पॉइंट मिलेगा, ये भी मिलेगा, बिकॉज यहां पे क्या है, नॉट डिफाइंड, ओके, सो दीज आर द क्रिटिकल पॉइंट्स, क्रिटिकल पॉइंट्स आर द पॉइंट्स वेयर dy by dx इज जीरो और नॉट डिफाइंड। अब व्हाट इज दिस फर्स्ट डेरिवेटिव, ठीक है, कंडीशन इज फंक्शन हैज टू बी कंटिन्यूअस, द फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट के अकॉर्डिंग क्या कह रहा है कि एफ डैश एक्स का साइन कैसे चेंज हो रहा है उस पॉइंट पर, जस्ट चेक दैट एफ डैश एक्स का साइन कैसे चेंज हो रहा है एट दैट पर्टिकुलर पॉइंट, ओके, जैसे हम एक्स वन की बात करें, एक्स वन की बात करें, ओके, इससे पहले एफ डैश एक्स मतलब स्लोप क्या है, स्लोप पॉजिटिव, स्लोप पॉजिटिव, इसके बाद क्या है स्लोप, इस पॉइंट के बाद स्लोप क्या है, नेगेटिव है, दिस इज नेगेटिव, राइट, तो अगर स्लोप हमारा किसी पॉइंट पे प्लस से माइनस हो रहा है, मतलब वो पहले इंक्रीज कर रहा था फिर वो डिक्रीज करने लगा, इंक्रीज से डिक्रीज करने लगा, मतलब उस पॉइंट पे क्या हुआ होगा, मैक्सिमम, राइट, सो पॉजिटिव टू नेगेटिव मींस मैक्सिमम, ठीक है, और अगर नेगेटिव से पॉजिटिव, लेट्स से हम ये पॉइंट कंसीडर करें x2, x2 कंसीडर करें, तो पहले स्लोप क्या है, नेगेटिव, डिक्रीज कर रहा है फंक्शन, इसके बाद स्लोप क्या हो गया, पॉजिटिव, हियर द स्लोप इज पॉजिटिव, तो अगर स्लोप नेगेटिव से पॉजिटिव हो रहा है, नेगेटिव टू पॉजिटिव, राइट, तो क्या हो जाएगा, वो मिनिमम, ठीक है, थिंग्स आर क्लियर फ्रॉम हियर, ओके, यहां पे क्या है, मिनिमम, राइट, सो दिस इज अकॉर्डिंग टू दिस फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट, ये होता है, ओके, तो इसमें हमें क्या चेक करना होता है, हमें चेक करना होता है एफ डैश एक्स का साइन कैसे चेंज हो रहा है, ठीक है, पहले क्या था, बाद में क्या था, वो प्लस से माइनस हुआ है या माइनस से प्लस हुआ, प्लस से माइनस हुआ है तो मैक्सिमा, माइनस से प्लस हुआ तो मिनिमम, ओके, अब इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है, प्रॉब्लम क्या हो जाता है, प्लस से माइनस या माइनस से प्लस, लोगों को थोड़ा सा डाउट हो जाता है कि हमें क्या करना चाहिए था, प्लस से माइनस, माइनस से प्लस में मैक्सिमा कहाँ पे होना था, मिनिमा कहाँ पे होना था, ओके, तो उसके लिए शॉर्टकट हमारे पास ये है कि प्लस टू माइनस का मतलब हो गया पी एम, और माइनस टू प्लस का मतलब हो गया माइनस टू प्लस एन टू, राइट, सो थिंग्स आर लाइक दिस,
पीएम और एमपी से हमें याद रखना, ठीक है, पीएम और एनपी, तो क्लियर हो जाएगा। पीएम मतलब ऑब्वियसली मैक्सिमम और एमपी का मतलब ऑब्वियसली छोटा होता है मिनिमम, ठीक है। इतना सब पॉलिटिक्स सबको क्लियर होता है राइट, कि पीएम क्या होता है और एमपी क्या होता है। ओके, सो दिस वे, दिस इज द यू नो वे टू रिमेंबर। ओके, तो ये हमारा शॉर्टकट है याद करने के लिए राइट। अब यहां पे बात करें एक्सपोर्ट पे, एक्सपोर्ट की बात करें, एक्सपोर्ट पे ऑब्वियसली पॉइंट हमारा क्या था, फंक्शन हमारा क्या था, डिफरेंशिएबल नहीं था, बट नाउ हियर वी सी, इससे पहले स्लोप क्या था, नेगेटिव था, नेगेटिव था, इसके बाद स्लोप क्या है, पॉजिटिव। तो स्लोप क्या हो रहा है, माइनस से प्लस हो रहा है, तो यहां पे क्या होना चाहिए, मिनिमम होना चाहिए। ओके, तो ऑब्वियसली हमें क्या मिल रहा है, मिनिमम मिल रहा है राइट। सो दिस इज द फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट, दिस इज वेरी यूजफुल, हम इसको ही मैक्सिमम टाइम इसी को यूज करेंगे, इसको अप्लाई करेंगे, दिस फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट। बट द कंडीशन इज द फंक्शन हैज टू बी कंटिन्यूस। ओके, वन थिंग मोर, लेट्स से तुम्हें ग्लोबल मैक्सिमा चेक करना है, इसमें ग्लोबल मैक्सिमा यहां पर, ओके, या ग्लोबल मिनिमा चेक करना है। तो ग्लोबल मैक्सिमा के लिए, ग्लोबल मैक्सिमा राइट, ग्लोबल मैक्सिमा के लिए, ग्लोबल मैक्सिमा के लिए हम ये सारे मैक्सिमा के पॉइंट्स कंपेयर करेंगे, ठीक है, ये राइट, ये तो हम कंपेयर करेंगे, साथ में एंड पॉइंट्स को भी कंपेयर करेंगे राइट। हो सकता है फंक्शन जो है जहां पे एंड हो रहा है वो वैल्यू क्या हो गई हो, मैक्सिमम हो गई हो। ओके, सो दिस थिंग यू हैव टू रिमेंबर। ओके, मैक्सिमा के जो भी पॉइंट्स आ रहे हैं, लेट्स से ये F1 आ रहा है, ये F2 आ रहा है राइट, इसको तो कंपेयर करेंगे ही, F1 F2, साथ में बाउंड्री पॉइंट्स को भी देखेंगे, FB एंड दिस FA, यहां पर ये ग्राफिकली हमें क्लियर है, बट हमें दोनों ही बाउंड्री पॉइंट्स क्या करने, चेक करने, कंपेयर करने, ठीक है। इनमें से जो सबसे बड़ी वैल्यू होगी, मैक्सिमम वैल्यू आउट ऑफ दीज वैल्यूज, दैट विल बी कॉल्ड द ग्लोबल मैक्सिमम, ग्लोबल मैक्सिमम और सिंपली मैक्सिमम वैल्यू। ओके, सेम गोज फॉर ग्लोबल मिनिमा, ग्लोबल मिनिमा के लिए हम क्या है, ये जो भी वैल्यू है F3, F4, ठीक है, F3, F4 कंपेयर करेंगे, साथ में बाउंड्री पॉइंट्स को भी कंपेयर करेंगे, बाउंड्री पॉइंट्स FA एंड FB, उनको भी देखेंगे, हो सकता है फंक्शन हमारा ऐसे निकल गया, ऐसे आ गया, ठीक है, और यहाँ पर क्या हो गया, ओवरऑल मिनिमम वैल्यू हमें बाउंड्री पॉइंट पे मिली, ऐसा पॉसिबल है, क्वाइट पॉसिबल। सो ऑलवेज कंपेयर The boundary points also while finding global maxima or global minima or simply minimum value, right? So this is the first derivative test. मेरे ख्याल से clear हो गया होगा ये भी, okay? अब बात करेंगे हम third method की, जब function हमारा continuous नहीं होगा तब हम क्या, ओके, कंटिन्यूअस नहीं है तो हमारा ये भी वर्क नहीं करेगा, ठीक है, सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट भी वर्क नहीं करेगा, फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट भी वर्क नहीं करेगा, इफ द फंक्शन इज डिसकंटिन्यूअस। ओके, सो नाउ थर्ड मेथड for discontinuous function, discontinuous function क्या करना है right? एक तो सिंपल मेथड हमारा यहां पे ये होगा, by using limit use कर, ठीक है, अगर हमें x equal to c पे चेक करना है कि maxima है या minima है,
अगर ये मैक्सिमा है सी पर, राइट, तो ये अपने क्लोज नेबरहुड में क्या होगा, सराउंडिंग में, ओके, मैक्सिमम वैल्यू जो भी इसका क्लोज नेबरहुड, क्लोज नेबरहुड का मतलब क्या हो गया, सी प्लस एच एंड सी माइनस एच, वी आर एक्सटेंडिंग टू जीरो प्लस, राइट। और सिंपल वर्ड्स में हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, विल बी ग्रेटर देन राइट हैंड लिमिट सी प्लस एंड दिस एफ सी विल बी ग्रेटर देन लेफ्ट हैंड लिमिट सी माइनस, ऐसे लिख सकते हैं। ये राइट हैंड लिमिट से भी बड़ा है और लेफ्ट हैंड लिमिट से भी बड़ा है, ठीक है, मतलब सी पे जो वैल्यू है वो राइट हैंड लिमिट से भी बड़ी है और लेफ्ट हैंड लिमिट से भी बड़ी है, तो यहाँ पे सी पे क्या होना चाहिए, उसको मैक्सिमम होना चाहिए, ओके। सेम इज फॉर लेट्स से मिनिमा है, ठीक है, किसी पॉइंट पर डी पर या सी ले लो, ठीक है, क्या फर्क पड़ रहा है, ठीक है, लेट्स से एट एक्स इक्वल टू सी वी हैव मिनिमा, और अगर मिनिमा है तो एफ सी क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए हमारे राइट हैंड लिमिट और लेफ्ट हैंड लिमिट से, क्लोज नेबरहुड में क्या होना चाहिए, वो मिनिमम वैल्यू होनी चाहिए, छोटी वैल्यू होनी चाहिए, ओके, हैज टू बी लेस देन द राइट हैंड लिमिट, हैज टू बी लेस देन द लेफ्ट हैंड लिमिट, राइट, तो हम लिमिट से फाइंड कर सकते हैं, ओके, लिमिट से फाइंड कर सकते हैं या फिर वी कैन यूज ग्राफ, ग्राफ से हम चेक कर सकते हैं, अगर हमें ग्राफ पता है तो ग्राफ से चेक कर सकते हैं, अदर वे ग्राफ, ओके, ग्राफ डिसकंटिन्यूअस फंक्शन के लिए, ओके, बहुत टाइप से हो सकता है, लेट्स से दैट इज लाइक दिस, दिस इज द पॉइंट एक्स इक्वल टू सी, राइट, तो सी पर क्या हो रहा है, सी अपने राइट हैंड लिमिट से बड़ा है और अपने लेफ्ट हैंड लिमिट से भी क्या है, बड़ा है, सो दिस इज मैक्सिमा एट एक्स इक्वल टू सी, ओके, ग्राफ लेट से ऐसा आ रहा है, ऐसा, ओके, दिस इज द पॉइंट एक्स इक्वल टू सी, तो ऑब्वियसली क्या है, ये राइट हैंड लिमिट से भी छोटा है और लेफ्ट हैंड लिमिट से भी, लेफ्ट हैंड लिमिट मतलब जस्ट लेफ्ट में, वो क्या होगी, लिमिट इससे बड़ी होगी, राइट, तो ये मिनिमम वैल्यू, तो यहां पे क्या मिलेगा, मिनिमम, ओके, यू कैन हैव ए केस लाइक दिस जहां पर फंक्शन हमारा कुछ ऐसा है, दिस इज द पॉइंट x इक्वल टू c जहां पे हमें फाइंड करना है, तो c पर क्या हो रहा है, राइट हैंड लिमिट बड़ी है, लेफ्ट हैंड लिमिट भी बड़ी है, राइट, राइट हैंड लिमिट भी बड़ी है, लेफ्ट हैंड लिमिट भी बड़ी है, ये क्या है, ओवरऑल मिनिमम वैल्यू, ये क्या है मिनिमम, वी कैन हैव ए फंक्शन लाइक दिस भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ओके, वी हैव ए फंक्शन लाइक दिस और सी पे हमें बताना है क्या है, राइट, क्या हो रहा है यहां पर, लेफ्ट हैंड लिमिट तो कम है बट राइट हैंड लिमिट क्या है, ज्यादा है, राइट हैंड लिमिट कहां आ जाएगी, यहां पे आ जाएगी, ओके, लेफ्ट हैंड लिमिट कम है तो ओवरऑल क्या है, ये कुछ बीच में वैल्यू है, ना ही क्लोज इंटरवल में मैक्सिमम वैल्यू है ना ही मिनिमम वैल्यू है, ओके, सो वी हैव नाइदर मैक्सिमम नॉर मिनिमम, ओके, नो मोर, राइट,
So you can have the graph like this. ठीक है, so many ways. We have a function like this. This is the point. See, C पे value ये है, left hand limit ये है, थोड़ा कम, right hand limit ये है, वो भी कम, right? तो ये क्या हो गया? Maximum. Okay? We can have a function like this. ओके, यहां पे क्या होगा? राइट हैंड लिमिट कम है बट लेफ्ट हैंड लिमिट क्या है? ज्यादा है, बड़ी. ठीक है, राइट हैंड लिमिट क्या है? वो कम है. सो वी हैव नथिंग. ओके, ऑल दो इस टाइप के प्रॉब्लम्स एक दो बार ही आए हैं जहां पे हमारा फंक्शन क्या था, डिफरेंशियबल नहीं था या डिसकंटिन्यूअस था, बट थिंग्स हैव टू बी क्लियर टू यू. ओके, क्लियर होना चाहिए कि अगर हमारा फंक्शन जो है डिफरेंशियबल नहीं होगा या कंटिन्यूअस नहीं होगा तो हमें क्या करना है. यू कैन यूज ग्राफ, यू कैन यूज सिंपली लिमिट. लिमिट चेक कर सकते हो कि राइट हैंड लिमिट और लेफ्ट हैंड लिमिट क्या रहेगी. ओके, सो मेनली वी हैव दीज थिंग्स. नाउ विल डू प्रॉब्लम्स, विल सॉल्व सम एग्जाम्पल्स. ओके.